in any exam, no doubt to crack any exam is good, but in my personal opinion, actually participation is more important. And sometimes in life we pass and sometimes we fail, but the right sentence is sometimes we pass and sometimes we learn actually. And to be very honest, this word tech, Kriti, impressed me a lot, because tech is an English word, means technology, and Kriti is a Hindi word, means innovation. I think it's a complete sentence, innovation in the field of technology. And to all the participants, I will say that this is a great opportunity for all of you to interact with almost best brains in PCM, not only in India, but over the globe, you can say. And there are some of my life experiences actually, which I would like to share with you, which have helped me a lot in life, or you can say whenever I felt low in life, they helped me a lot. So I am sharing those experiences with you. The first thing is, although quitting any job or any task you have taken is not good, but when you are in private sector and you are doing your own job, then sometimes you are trapped actually in some wrong projects, which initially you do not know. So I was telling that quitting is not a good habit, but when you are doing your own business or your own work, then sometimes it happens that you are trapped in some wrong projects actually. So quitting at right time with ethical means and without harming anyone else, that is very important actually. And second thing is, we all have weaknesses actually. But generally what we do, we either hide our weakness or we want to pretend to be an expert of a field which is actually not made for us. And obviously you can't be expert of all fields. For example, I am not a good cricketer. I do not like or I do not play cricket, and there is no need of cricket for me. So as far as I think, I should not pretend to be a good cricketer. Third thing is, as I said earlier also, sometimes we fail and sometimes we pass. So we should enjoy the failure also, and we should enjoy the journey actually. I tell you one example. You might have heard the name of Anupam Kher. मेरे ख्याल से आपने अनुपम खेर का नाम सुना होगा. He belongs to Simla actually. So एक दिन मैंने उनका इंटरव्यू सुना था, मेरे को बहुत इंप्रेस किया था. So he told that in Simla, in his time actually, there was a restaurant and he was from medium family, mediocre family like us. So to visit that restaurant for dinner or lunch, you can say, that was a great thing for his and his family actually. So one day evening, मतलब उस टाइम पे जैसे आजकल तो nowadays we get our result on SMS and immediately after the result we come to know whether we have passed or failed. So उस टाइम पे क्या होता था, वो पेपर में एक्चुअली मैं निकला करता था और बहुत लेट पहुंचता था. तो एक दिन शाम को उनके फादर आए और he told कि चलो let us go for dinner and in the same restaurant. तो उन्होंने कहा, मतलब बड़े सरप्राइज हुए क्योंकि वो बड़ा एक अनयूजुअल टाइप की चीज़ थी उनके लिए उस रेस्टोरेंट में जाना. तो व्हेन डिनर वाज ओवर, तो अनुपम खेर आस्क्ड हिज फादर कि भाई आप किस चीज़ के लिए यहाँ लाए हैं जो है. देन हिज फादर टोल्ड दैट, सन यू हैव फेल्ड इन योर एग्जाम, सो वी हैव कम हेयर टू सेलिब्रेट योर फेल्योर. कि वी शुड एंजॉय द जर्नी, सो वी शुड सेलिब्रेट द बोथ इवेंट्स, आइदर इट इज सक्सेस और फेल्योर. एंड बीइंग सक्सेसफुल इज अ गुड थिंग, नो डाउट, बिकॉज इफ यू आर सक्सेसफुल देन यू कैन हेल्प योर फैमिली एंड टू सम एक्सटेंट टू सोसाइटी ऑल्सो. बट रादर देन बीइंग अ सक्सेसफुल पर्सन, इन माई ओपिनियन बीइंग अ गुड ह्यूमन बींग दैट इज मोर इम्पॉर्टेंट एक्चुअली. एंड अगर दोनों चीज हो जाए, इफ यू आर सक्सेसफुल and good human being also, then obviously इसको फिर हम कहते हैं कि सोने पे सुहागा वाली बात है. And एक चीज मैं काफी और believe करता हूँ कि बड़ी से बड़ी सफलताएं, great successes and failures, they are very temporary in life actually. मतलब maximum for 100 years. जब आपको अपना existence पता होता है, एक तो आपको down to earth रखती है, and second क्या होता है कि आप बड़ी से बड़ी सक्सेसफुल, अगर आप बहुत सक्सेसफुल भी हो जाते हो तो भी आप बहुत प्राउड फील नहीं करते हो, और अगर आप सक्सेसफुल नहीं भी हो पाते
तो आप कभी डिप्रेशन में नहीं जाते, मतलब कभी भी अगर आप देखिए, और जो भी आपने अचीव किया है, मतलब मैं इस चीज पे भी बिलीव करता हूं कि आपने जो कुछ भी अचीव किया है उस पर बहुत ज्यादा प्राउड फील करने की बात नहीं है, क्योंकि आपसे पहले भी कई लोगों ने उससे ज्यादा अचीव किया है, और आपके आने के बाद भी, मतलब आपके बाद भी कई सारे लोग उससे ज्यादा अचीव करेंगे। तो ये कुछ पॉइंट्स थे विच कीप मी मोटिवेटिंग इन लाइफ फॉर मोर देन लास्ट 25 years। आई हैव बीन इन द फील्ड ऑफ ट्रेनिंग स्टूडेंट्स फॉर ITJEE एंड नीट एस्पिरेंट्स, सो आई एम वेरी मच फैमिलियर विद द मेंटल प्रेशर। एक्चुअली आई एम स्पीकिंग अबाउट द मेंटल प्रेशर दे गो थ्रू ड्यूरिंग एंट्रेंस प्रिपरेशंस। आई हैव सीन अ लॉट ऑफ स्टूडेंट्स who get depressed during preparation. Lot of students shift to Kota, Delhi, Hyderabad or to some other big cities for taking coaching classes. Many students start preparing from class 10th, 9th or even from class 8th. Do you think this is right? Are not we killing their childhood? Don't you feel we should take some measures to correct this ideology? Since we are in the field of education, it's our moral and social responsibility to do something about it. Do you know the reason behind it? Actually, I have written those points, so I am just reading those points. JEE advanced paper is very tough. From government point of view, it is always advised to our students to focus in school classes and not to join any coaching classes. But do you feel you can crack JEE advanced paper only by school studies or NCERT books? At least in physics, I can say no. Even the top school teachers can't crack 100% paper of JEE advanced, actually. Then why do we expect the same from the students at the age of 17 or 18 years? We feel very proud that JEE advanced paper is considered as one of the toughest papers in the world. I think we should feel proud that our IITs are considered as one of the best institutes in the world, not the paper actually, paper of selection, or you can say mode of selection. Since the paper is tough, we move to other cities and start preparing from class 10th, 9th or even 8th and try to complete more and more number of problems in PCM. You might have heard the interviews of, I'm really sorry and apologize for this, toppers. They suggest you n number of books in each subject. No doubt 1% of the students are of that caliber who can take that much pressure, but not 99% students who prepare for JEE. Different coaching institutes and YouTube channels broadcast interviews of these students, and other 99% students try to follow them without having that much caliber and eventually get depressed. Have you ever heard that someone has moved to other city for board exams? Reason is very simple, because paper is not so tough actually. When paper is tough, then only we go for coaching institutes or other cities. In board, you have never seen that someone has shifted to Kota or other cities. So it's a wrong perception. One more thing, and the board toppers and other students who score very well in board exams are equally good. So it's a wrong perception that only through a tough paper we can select good students.
our respected IT directors and other concerned persons argue that we need best brains. I am personally not convinced with this argument that from a tough paper, we always select best brains. In my teaching career of more than 25 years, I have seen many students who had very good brain, but they could not qualify JEE because they could not study so many hours consistently. And at the age of 17 or 18 years, 7 to 8 hours of consistent studies is an injustice with their age. I would like to share some of my suggestions to reduce pressure on them. This is my feelings actually, which I want to share. So to reduce pressure, the first point is syllabus of all three subjects is very lengthy. So reduce syllabus and delete those topics which are irrelevant and very difficult to teach. Study and keep in mind. I will give you one example. In JEE Mains Physics syllabus, there are 22 experiments. And you will never get any literature anywhere in most of those experiments and in schools. And they are never taught in schools also. So in my opinion, what is the use of keeping those experiments in the syllabus? Second is in board and different competitions. Syllabus is different. So in my opinion, 100% syllabus should be kept same in all board and competitions, at least in PCM. We can do that because they are science subjects. In literature, we can keep different syllabus in different states, but at least in PCM, we can keep same syllabus in boards, all boards and all competitions. Third is there should be only one test and one counseling for all colleges. It will definitely reduce mental and financial burden on students and parents. Now you can say that different colleges have their own selection process. We are living in one country and no one is above constitution when it is a matter of burden on students and parents. Government can force our colleges to follow the same procedure of selection or to select students from one exam and one simple counseling process. Law can be made and it should be made. Finally, friends, apologize for raising some issues which were not relevant to the present event. We normally don't raise such issues to avoid any type of controversies, but we should. We are the citizens of India, and since we are, as I said earlier also, I am in the field of education for last so many years, and every year I see the pressure on students actually. A lot of pressure on students, and only 1% of students are there who can bear that pressure. So I feel that it is my moral responsibility. Every citizen of India should raise their voice in their field of interest or when they have an expertise in a field. If they feel that the system can be improved, nothing is perfect in life, but there is always a room for improvement. And one should never hesitate to talk about it. Then only will we grow and things will change. I humbly request the policymakers of this particular field to please ponder over these points seriously and try to do something about it. So thank you, students. And again, I apologize for the irrelevant, which was not actually relevant topic to this event. Thank you. So a student is asking, if someone is preparing from class 10th, they might have an upper hand in the competition. For example, मैं कुछ समय पहले
I used to live in Pune, and Pune to Mumbai journey is, under normal circumstances, it's a 3-hour journey, under normal circumstances. But if you have some urgent meeting in Mumbai, then you always take some extra time. मतलब आप कट टू कट 3 hours का नहीं रखते हैं. मतलब if you stretch that 3-hour journey into 4 or 5 years, 5 hours actually, so it makes your journey comfortable. तो थोड़े से chances बढ़ जाते हैं. मतलब 2 years में अगर आप preparation करते हो तो कट टू कट मैंने जैसे कहा कि वो थोड़ा सा प्रेशर में हो जाता है. अगर आप 10 से स्टार्ट कर दो इट इज बेटर. बट अगेन मैंने जैसे मतलब रिक्वेस्ट किया ये, अगर आप मतलब जो भी पॉलिसी मेकर्स हैं, ठीक है ना, मतलब इट इज नॉट गुड कि हम अगर प्रिपरेशन 10 से स्टार्ट कर रहे हैं, 9 से स्टार्ट कर रहे हैं. मैं उसको जस्टिफाइड नहीं मानता हूं. अगर 11th एंड 12th का सिलेबस रखा हुआ है तो वन शुड स्टार्ट द प्रिपरेशन फ्रॉम 11th एंड 12th. बट कॉम्पिटिशन बहुत टफ है, एक्चुअली कॉम्पिटिशन बहुत टफ है. तो नॉर्मली यू माइट हैव सीन दैट स्टूडेंट्स आर प्रिपेयरिंग फ्रॉम द क्लास 11th, 10th और 9th. तो वो थोड़ा सा आप स्ट्रेच कर देते हैं उसी चीज को, मतलब वो कर देते हैं तो जर्नी थोड़ा कंफर्टेबल हो जाती है. कर ही रहे हैं बच्चे आजकल, कर ही रहे हैं, 9th से भी कर रहे हैं, तुमने देखा होगा 9th से भी कर रहे हैं. बट मेरे हिसाब से इट इज नॉट जस्टिफाइड, वी आर किलिंग देयर चाइल्डहुड. Someone is asking, why is it that we have the hardest examinations in the world but there is no Indian university in top 150? वो सेम कंसर्न इज माइन आल्सो एक्चुअली. I have raised the same point. I don't feel it is logical. Actually, we should feel proud that we are the top in the top universities or top colleges, actually, rather than saying that we have the toughest exam in the world. Sir, how can this change? I am not the policy maker, actually. Yes. The next question, please. Yes, sir. Someone is asking, could you please tell any instance where you coped with failure during your life? I have failed a lot of number of times, actually, and you might have heard about Amitabh Bachchan and Jack Ma also. Jack Ma, I think he failed in 23 interviews, I think. मतलब आप जानते हो कि कितनी बड़ी big company वो की है. और even मैं एक अभी example बताता हूँ. आपने मनोज बाजपेयी का नाम सुना होगा, I think. Have you heard about मनोज बाजपेयी? Yes, sir. मनोज बाजपेयी film actor. In his time, he could not crack NSD. बट लेटर एक बार उसने वो किया था कि अब नाउ इट इज ए बिग नेम इन फिल्म इंडस्ट्री, तो अब उसको जो है इनवाइट करते हैं, मतलब वहां पर जो है वो मतलब जो है स्पीचेज के लिए इनवाइट करते हैं जो है. तो ऐसे आपको कई सारे एग्जांपल्स मिलेंगे. इवन गांधी जी वॉज ऑल्सो फेल इन हिज लाइफ मेनी टाइम्स एक्चुअली. सही बात तो यह है कि नहीं है, बताओ आपने सुना होगा बड़े बड़े जितने भी सेलिब्रिटीज हैं वो लाइफ में कभी ना कभी फेल जरूर हुए हैं, इंक्लूडिंग मी ऑल्सो एक्चुअली. नॉट पर्टिकुलरली इन एग्जाम, I never failed in exam, but और भी कई चीजों में failures होते हैं कि आपने कोई job लिया उसको आप successfully नहीं कर पाए, तो it is normal. मतलब कोई वो नहीं है, मैंने जैसे पहले भी कहा कि आप कोई भी exam देते हो या कोई भी project करते हो उसमें या तो आप successful हो गए या fail हो गए, so it is just an event actually. I wanted to ask that what is the minimum number of hours required to study for NTSC? Actually, it depends student to student actually. It is not fixed actually. And the more important is how effectively and what is your efficiency actually. Efficiency matters rather than number of hours. Just for example, if you study for 10 hours, but your efficiency is 60%. For example, your efficiency is 60%. It means your net result is 6 hours. And second student, study for 7 hours, but its efficiency is 100%, then obviously his effective hours 7 hours. So it depends efficiency of the students actually. And I say that physics IQ or chemistry IQ or maths IQ you can say. So ये वेरी करता है एक्चुअली, स्टूडेंट टू स्टूडेंट वेरी करता है कि आप कितना मतलब इफेक्टिव आवर्स देते हैं, वो ज्यादा इंपॉर्टेंट है. नमस्ते सर. Namaste, sir. I had one question. You discussed about the mental pressure that we people face, but right now, since there has been some changes in the syllabus of JEE 2023, mm-hmm. and some more topics have been added, and that are also not present in many text materials and all. So, any tips on that? Actually, to be very frank, I have not seen the revised syllabus actually.
बट मेरी अगेन जो भी पॉलिसी मेकर्स हैं उनसे एक रिक्वेस्ट है बेटा जो है टू दिस प्लेटफॉर्म, मेरी एक रिक्वेस्ट है कि मतलब आप सारे बोर्ड्स का और सारे कॉम्पिटिशन का आप एक सिंगल सिलेबस रखिए और थोड़ा सा उसको रिड्यूस करिए, थोड़ा सा रिड्यूस करिए, क्योंकि नॉर्मली जितने भी जैसे आईटी के एस्पिरेंट्स हैं वो भी जानते होंगे जो आईटी में बैठे हुए हैं कि होता क्या, हम एक सिलेबस से पढ़ना शुरू करते हैं और जब दूसरे पे पहुंचते हैं फिर भूलना शुरू कर देते हैं, ठीक है ना, भूलना शुरू कर देते हैं। तो थोड़ा सा मतलब जो है सिलेबस को कम रखिए, हमें अगर ब्रेन चेक करना है तो हम कम सिलेबस से भी चेक कर सकते हैं। और सही बात पूछते हो तो जो है ना, मैं अगर तुमसे बात करूंगा तो मैं आधे घंटे में आपसे बात करके भी आपके ब्रेन का लेवल चेक कर सकता हूँ कि आपके ब्रेन का लेवल क्या है, आपके क्वेश्चन के पूछने का क्या स्टाइल है, वहां से भी आपका ब्रेन चेक हो जाता है। तो एक अननेसेसरी मतलब जो है एक बड़ा सिलेबस रख के, या मैं 7 या 8 घंटे बच्चों को जो है 17 या 18 ईयर्स की एज में जो है उनको मतलब जो है लगाए रहूं, उससे ब्रेन चेक करना मुझे कोई बहुत ज्यादा लॉजिक, मतलब मैंने तो अपनी लाइफ में बहुत स्टूडेंट्स देखे हैं बेटा जो केवल वो 7 to 8 आवर्स का प्रेशर नहीं ले पाते थे, है ना, अदरवाइज देवर वेरी टैलेंटेड, मतलब वो जेई में डेफिनेट होते, लेकिन वो सिर्फ प्रेशर नहीं ले सकते थे, कंसिस्टेंट प्रेशर नहीं ले सकते थे 7 to 8 आवर्स का। तो मेरी फिर से एक बार रिक्वेस्ट है कि आप थोड़ा सा इसको रिव्यू करिए, आप सिलेबस को कॉमन रखिए, एक टेस्ट रखिए, काउंसलिंग भी एक ही रखिए। अभी जो भी एस्पायरेंट्स होंगे वो जानते होंगे जो है बेटा कितने उनको, और कई फाइनेंशियल बर्डन पड़ता है बच्चों को, फाइनेंशियल बर्डन भी पड़ता है, मतलब आज की डेट में जो एग्जामिनेशन फी है वो भी 2000-3000 ऐसी हो गई है, नहीं होता yes. मतलब हम कई बार प्ली देते हैं कि नहीं वो तो प्राइवेट इंस्टीट्यूट हैं वो तो अपना वो रख सकते हैं, अरे हम एक कंट्री में रह रहे हैं, अब एक बार बताओ, हम एक कंट्री में रह रहे हैं जहां पे बच्चों के फ्यूचर और मेंटल उसका वो है, तो क्या हम रेज नहीं कर सकते उनको जो है, लॉ नहीं बना सकते हम, ये बताइए। yes. तो मेरे हिसाब से ये चीज होनी चाहिए, अब पता नहीं कभी सोचेंगे नहीं सोचेंगे। और बोले बेटे सर, आपने अभी एक बात बोली कि जैसे कि हमें जो मेंटल प्रेशर होता है और कुछ बच्चे जो 7-8 घंटे लगातार प्रेशर हैंडल नहीं कर पाते थे, पर मतलब आप कुछ टिप्स देंगे जिससे कि उसको अवॉइड कर सके और एंजॉय कर सके उस टाइम को जब भी प्रेशर आ रहा हो या कोई गड़बड़ हो। एक्चुअली मेरा जो अपना रहता है, देखो मैं बताऊं कि मैं भी ना अपने स्टूडेंट लाइफ में जो है मैं भी वो प्रेशर नहीं वो कर पाता था, बियर नहीं कर पाता था अपने स्टूडेंट लाइफ में, लेकिन आज मैं कर लेता हूँ, आज मैं कर लेता हूँ, है ना, और मैं कंटिन्यूस वर्क कर लेता हूँ। तो उसमें मैंने जो मेथोडोलॉजी की है और जो मेरे को हेल्प भी की है काफी, तो मैं तो क्या करता हूँ हमेशा ना ब्रेक जरूर रखता हूँ, मतलब जैसे ब्रेक थ्योरी मेरे को बहुत अच्छी लगती है, जैसे इवन डे में भी, मतलब डे में मैं कर लूंगा कि जैसे मैं मान लो मॉर्निंग में 8 to 12 कुछ काम करूंगा, लिखूंगा या कुछ करूंगा, उसके बाद मेरे को 1 आवर ब्रेक लेना है ना, 1 आवर ब्रेक लेना है, मैं गप मारूंगा या कुछ भी करूंगा, है ना। तो वो ब्रेक, और उसी जैसे अभी तो कोरोना की वजह से क्या हो गया कि कोरोना से हम मूवी वगैरह नहीं जा सकते, मेरे को पर्टिकुलरली जैसे जो है घूमने का और मूवी देखने का बहुत शौक है ना, तो मैं क्या करता हूँ जैसे मैं ये डिसाइड कर लूंगा कि 1 वीक के बाद मतलब जो है हम एक मूवी देखने जाएंगे, है ना, और मैं कई बार टिकट भी पहले से परचेज कर लिया करता था, 1 वीक के बाद के टिकट भी पहले से परचेज कर लिया करता था। और जैसे मेरे को घूमने का शौक है तो मैं 2-3 महीने में क्या होता था कि मैं एक वो ले लेता था, टिकट भी बुक कर लेता था कि मैं यहाँ पे घूमने जाऊंगा। तो उस ब्रेक से क्या होता है कि उस ब्रेक से आप वो मेंटल जो प्रेशर है उसको वो कर जाते हो एक्चुअल में, कि आपके दिमाग में बैक ऑफ द माइंड कहीं पे ही रहता है कि अच्छा मेरे को आफ्टर 1 वीक जो है ये ब्रेक लेना है, तो फिर आप जो है कंटिन्यूस स्टडी कर ले जाते हो या अपना काम कर ले जाते हो। तो मुझे थोड़ा सा ब्रेक थ्योरी से थोड़ा सा बेनिफिट हुआ है लाइफ में, लेकिन वो ब्रेक आप पहले से डिसाइड कर लो, वो पहले से डिसाइड कर लो और आपके दिमाग में रहेगा वहां पे मेरे को ये ब्रेक लेना, जो भी चीज आपको अच्छी लगती है, आपको मूवी देखना अच्छा लगता है, आपको गेम खेलना अच्छा लगता है, तो आप पहले से अपने शेड्यूल में उसको फिक्स कर लो। तो मैंने तो ये चीज देखी कि इससे थोड़ा सा हेल्प हुई है। गुड आफ्टरनून सर। सर, एज यू सेड दैट स्टूडेंट्स मूव टू राजस्थान, दिल्ली एंड हैदराबाद for having good coaching, so can we have a good coaching and can we study for IITs by self studies? इसमें मैं एक चीज कहूंगा बेटा, एक्चुअल में क्या है ना, देखो मैं बताऊं क्या है कि सेल्फ स्टडी बेस्ट होती है, और यू कैन, मतलब ऐसा नहीं कि आप नहीं कर सकते, बट इट इज डिफिकल्ट। रीजन क्या है कि आजकल तुमने भी देखा होगा एक्चुअल में क्या है कि सारे मतलब मोर देन 99% स्टूडेंट्स वो कहीं ना कहीं कोचिंग जरूर ले रहे होते हैं, इस चीज को तो एग्री करते हो ना, क्यों ये बताओ, कहीं ना कहीं क्लासेस ले रहे हैं,
मतलब जो भी सीरियस एस्पिरेंट्स हैं मोर देन 99% कहीं ना कहीं क्लासेस ले रहे, क्यों? Yes, are you listening me? हाँ. Yes. कहीं ना कहीं क्लासेस ले रहे हैं. अब उसमें होता क्या है बेटा, जैसे फॉर एग्जाम्पल फिजिक्स में, ठीक है, फिजिक्स में अगर आप आते हो तो वहां पे क्या है, ओनली वन टीचर, मतलब जो पिछले 25 to 30 years का एक्सपीरियंस है, ठीक है, वो सारी प्रॉब्लम से गो थ्रू किया हुआ कह लो आप जो है. अच्छा, वो उनका कोच है, ठीक है ना, वो उनका कोच है कह लो. अब दो बच्चे सेम कैलिबर के हैं, सेम कैलिबर के हैं, एक अपना सेल्फ स्टडी कर रहा है और एक के कोच वो है जो 25 years से उसी फील्ड में, तो वो क्या होता है कि थोड़ा सा वहां पे एज ले लेता है बेटा, वो बच्चा थोड़ा सा एज ले लेता है, ठीक. लेकिन तुम ऐसा कर सकते हो कि जैसे ना, अगर बाय द वे कई बार फाइनेंशियल वो होती है, हमारे प्रेशर होता है या हम सिटी नहीं छोड़ सकते, तो आजकल तो तुम यूट्यूब में भी देखोगे ना बेटा, बहुत अच्छे अच्छे वीडियोज हैं, है ना, अगर तुम देखोगे उसमें भी बहुत अच्छे अच्छे वीडियोज हैं. तो इनकेस अगर तुम्हें किसी प्रॉब्लम में और ज्यादा क्लियर करने हैं, कंसेप्ट क्लियर करने हैं, और फाइनेंशियली आप अफोर्ड नहीं कर पा रहे हो, है ना, तो आप वहां से भी वो कर सकते हो, मतलब कर सकते हो, मतलब फाइनली तुम्हारा आंसर ये है कि कर सकते हो, लेकिन थोड़ा सा डिफिकल्ट है. रीजन भी बिकॉज अदर स्टूडेंट्स आर टेकिंग कोचिंग क्लासेस, विच इज नॉट गुड, मतलब विच इज नॉट गुड. मैं इस फील्ड में हूं लेकिन मैं बिल्कुल ऑनेस्टली बता रहा हूं कि मैं बिल्कुल भी लाइक नहीं करता कि बच्चा कोचिंग इंस्टीट्यूट करे, कोचिंग क्लासेस करे. व्हाट शुड बी माय डेली मोटिवेशन सर? डेली मोटिवेशन सर, डेली मोटिवेशन, एक्चुअली आई कुड नॉट अंडरस्टैंड द एग्जैक्ट पर डे. जैसे सर पीसीएम मेरा सब्जेक्ट है, जेएस स्टूडेंट हूं, तो पर डे सबका जैसे 20-30 क्वेश्चन लगाने के बाद अच्छा लगता है, लेकिन फिर भी कभी कभी छूट जाता है, क्वेश्चन अटेम्प्ट नहीं होता है सारा. एक्चुअली मेरे हिसाब से ना तुम्हारे उसमें बेटा जो है तुम्हारा ये है कि जैसे देखो मैं बताऊं, क्वेश्चंस कॉन्सेप्ट्स आर, एटलीस्ट फिजिक्स में मैं कह सकता हूं कि कॉन्सेप्ट्स आर लिमिटेड बट प्रॉब्लम्स आर अनलिमिटेड. मतलब अगर आप देखोगे तो पूरे कॉन्सेप्ट जो है ना, पूरे कॉन्सेप्ट हार्डली मुझे नहीं लगता 400 to 500 से ज्यादा होंगे, ठीक है, मतलब प्रॉब्लम्स बहुत अनलिमिटेड है. मतलब इवन तुम अगर काइनेटिक्स को भी उठा लोगे ना, उसमें मैं कम से कम मार्केट में तुम्हें 1000 प्रॉब्लम्स जो है मिल जाएंगे, ठीक. तो आप प्रॉब्लम्स तो कभी कंप्लीट कर ही नहीं सकते बेटा, ठीक है ना, प्रॉब्लम्स आप कभी कंप्लीट नहीं कर सकते, लेकिन कंसेप्ट्स आप कंप्लीट कर सकते हो और उनको रिवाइज भी कर सकते हो. तो मैं हमेशा स्ट्रेस देता हूँ कि आप कंसेप्ट क्लियर करिए और कंसेप्चुअली क्लियर करिए, और उसके बाद जितने भी क्वेश्चन हो सकते हैं, मतलब टारगेट मत बनाओ उसको जो है. कभी कभी होता है कि किसी दिन आपके ज्यादा क्वेश्चन हो गए, किसी दिन कम क्वेश्चन हो गए, पता लगा आपको टफ क्वेश्चन मिल गए. सपोज कर ऐसा हो सकता है ना कि किसी दिन आपको टफ क्वेश्चन मिल गए बेटा जी, ठीक है, उस दिन तुम्हारे को ज्यादा क्वेश्चन नहीं होंगे जो है, और जिस दिन तुम्हारे उसमें इजी क्वेश्चन आएंगे ज्यादा हो जाएंगे. तो उससे बहुत ज्यादा नंबर से बहुत ज्यादा वो मत करोगे, ठीक है ना, कि आज मेरे 50 क्वेश्चन हो गए, आज मेरे 40 क्वेश्चन हो गए, ऐसा मत करो, ठीक है, कंसेप्ट ज्यादा वो करो मेरे हिसाब से. रिविजन पैटर्न क्या होना चाहिए इसमें, किसका बेटा? रिविजन के लिए थ्योरी पार्ट बार बार पढ़ना चाहिए या नहीं? मैं तो वैसे अपने स्टूडेंट्स को तो बेटा यही कहता हूँ कि एक्चुअल में सिलेबस चूंकि बहुत ज्यादा है, ठीक है ना, सिलेबस बहुत ज्यादा है, जब हम एक सिरे से उठाते हैं ना दूसरे पे पहुंचते हैं तो पिछला हम भूलने लगते हैं बेटा, कई बार तुमने देखा होगा, यस सर, क्योंकि और वो तीन तीन सब्जेक्ट का है, पीसीएम भी है और साथ में तुम्हें स्कूल भी करना है बेटा जो, यस सर, यस सर. तो मैं तो उनको रिपीटेड रिविजन के लिए बहुत वो देता हूँ, स्ट्रेस देता हूँ, काफी देता हूँ कि आप रिविजन भी करते रहिए, मतलब दैट इज वेरी इंपॉर्टेंट एक्चुअली. और एक चीज मैं यहाँ पे एक प्लेटफॉर्म में और चीज कहूंगा बेटा, जेई एस्पिरेंट्स के लिए एक्चुअल में क्या होता है कि जब हम जिस दिन ना, मतलब जिस दिन प्रिपरेशन स्टार्ट करते हैं, मैंने बहुत बच्चे देखे हैं बेटा जी, बहुत बच्चे देखे हैं, वो उसी दिन ना रैंक वन की बात करते हैं, ठीक है, रैंक वन कि रैंक वन का क्या वो है, और वो इंटरव्यू भी देखेंगे तो रैंक वन का इंटरव्यू देखेंगे. अच्छा, जितने कोचिंग इंस्टीट्यूट में या यूट्यूब में तुम्हें वो मिलेंगे, वीडियोज मिलेंगे, वो भी रैंक वन की बात करेंगे बेटा जी, यस सर, करते हैं कि नहीं करते हैं बताओ जो है, रैंक वन की बात करते हैं. अच्छा, वो बहुत एक्सेप्शनल होते हैं, अगर तुम देखोगे तो बहुत एक्सेप्शनल होते हैं ना, ठीक है, yes, sir. कि तो तुम भी भाई, तुम तो आईटी के अंदर हो ही हो, तुम जानते ही हो बेटा, ठीक है, वो मतलब उनका माइंड तो मतलब वही समझ लो जैसे कोई मिल गया, मैं नहीं था वो जो है रोहित, रोहित का कौन था बेटा जो है, उस टाइप का होता है ना, वो तो पता लगा तीन तीन चार चार बुक्स एक एक सब्जेक्ट में एक साथ पढ़ लेते हैं बेटा जी, लेकिन हर आदमी की वो कैपेबिलिटी तो नहीं होती ना. अगर हम उसको फॉलो करेंगे, समझ गए ना, उसको फॉलो करेंगे और हमारा एक्चुअल में आईक्यू लेवल या कैलिबर उसका नहीं है, तो पता लगा हम पास से वो हो जाएंगे जो है, नहीं है,
तो मैं हमेशा बच्चों को, पता है मैं हमेशा बच्चों को क्या कहता हूँ बेटा, रैंक वन का भी जो पाथ है ना वो अल्टीमेटली जेई मेन से होकर गुजरता है। मतलब सबसे पहले मैंने बहुत सारे स्टूडेंट देखे पूरे साल पर रैंक वन की बात करते रहते हैं, और पता लगा जब जेई मेन्स का रिजल्ट आया तो कितनी परसेंटाइल आई, 70% आई, 80% आई। मैं जबकि क्लास में कई बार कहता रहता हूँ उनसे, जो पहले से भी कहता रहता हूँ, तो मेरा हमेशा ही रहता है स्टेप बाय स्टेप बेटा वो चेन को तोड़िए। आप सबसे पहले आप ये सिक्योर करिए कि आपकी मेंस में 99.5% से अब आए, समझ गए ना। सबसे पहला बैरियर आपका वो है बेटा। सेकंड बैरियर आपका है कि आप आईआईटी एडवांस में रैंक वो कर लो, एंश्योर कर लो कि मेरा कम से कम एडवांस में हो जाए। आपने दूसरे स्टेप तोड़ा, फिर आप तीसरे स्टेप में चाहो यार मेरी 2000-3000 रैंक आ जाए, ठीक है, जब वहां भी तुम एंश्योर हो गए हाँ ये भी मेरी पक्की हो गई है। अब तुम अब हंड्रेड्स में जाओ कि यार मैं अब 100 के लिए ट्राई करता हूँ, ठीक, जब वो हो अब तुम कहो यार मैं सिंगल रैंक के लिए वो करता हूँ। यहाँ पे उल्टा करते हैं, कई बच्चे उल्टा करते हैं बेटा जी, वो पता लगा रैंक वन के लिए ट्राई कर रहे होते हैं, इंटरव्यू रैंक वन का देख रहे होते हैं और लास्ट में पता लगा जेई मेंस में नहीं निकाल पाते, कई सारे बच्चे होते हैं। तो मतलब सर्किल में आप बाहर के सर्किल से अंदर की तरफ एंटर करो रादर देन कि इनर सर्किल से आप बाहर की तरफ मूव करो। सर जैसे अभी मैं जेई के लिए प्रिपेयर कर रहा हूँ, मैं 11th क्लास मतलब जैसे एंड होने वाली है सर, जैसे अभी जितना जो टेस्ट होते हैं रेगुलर बेसिस में उतना इतना अच्छा नहीं है, पर जब मैंने टीओएससी दिया तो मतलब जो मैंने रिडल्स वगैरह जो है सॉल्व करी तो मेरे को रियलाइज हुआ हाँ कि मेरा ब्रेन अच्छा है कि मैं कुछ कर सकता हूँ। तो सर उस चीज को मैं कुछ जेई में अप्लाई कर सकता हूँ क्योंकि मेरा जेई में इतना वो अच्छा नहीं है अभी। डेफिनेटली नहीं, नहीं एक्चुअल में होता क्या मैं बताऊं बेटा, जैसे ना तुम एक बात बताओ, ठीक है, होने को मेरे को इस प्लेटफॉर्म से ही बात नहीं करनी चाहिए, तुम एक बात बताओ कि जैसे आईटी का जो पेपर बनता है बेटा, ठीक है, पूरे साल में एक पेपर बनता है, नहीं है, पूरे साल में एक पेपर बनता है और कई हमारे मतलब रेस्पेक्टेड जो है काफी मतलब जो है उस फील्ड के काफी जो एक्सपर्ट होते हैं वो उनको बनाते हैं, लेकिन उसके बावजूद भी तुमने देखा होगा कई बार पेपर में एक दो मिस्टेक्स आ जाती हैं, ठीक, और या फिर वो बैलेंस पेपर नहीं होता, मतलब बैलेंस पेपर भी होना चाहिए ना एक्चुअल में जो है। यस सर, नहीं बताओ जो है, मैं कह रहा हूँ कि एक पेपर को कई लोग बना रहे हैं तभी बैलेंस नहीं है। तुम मार्केट में जब टेस्ट सीरीज लेते हो या टेस्ट देते हो ना बेटा जो है, वहां पे कोचिंग इंस्टीट्यूट वाले क्या होते हैं, उनको एक साल में कई सारे पेपर्स बनाने होते हैं, समझ गए ना, उनको एक साल में कई सारे पेपर्स बनाने होते हैं। और साथ में क्या होता है कि कई बार कोचिंग इंस्टीट्यूट को या जहां भी तुम वो ले रहे हो वो क्या होता है कि मतलब उस टेस्ट पेपर के थ्रू भी जो है, ठीक है, उस टेस्ट पेपर के थ्रू क्या होता है कि ये भी दिखाना चाहते हैं कि हमारा देखो कितना बढ़िया मटेरियल है या हम कितने किस लेवल के क्वेश्चंस करवाते हैं। है बेटा, हाँ, तो मेरा कहने का मतलब ये है कि मार्केट में जो टेस्ट पेपर तुम देते होगे ना वो कई बार क्या होता है कि उतने बैलेंस नहीं होते, मतलब उसके पीछे कई सारे फैक्टर्स होते हैं बेटा, इसलिए तुम स्कोर उतना नहीं कर पाते हो। लेकिन टीओएससी में तुमने इसलिए अच्छा स्कोर किया होगा क्योंकि इन बच्चों ने उसको बड़े सोच समझ के प्रॉपर वे में बनाया होगा, समझ गए ना, वो वहां से पास हुए हैं। तो उससे तुम बहुत ज्यादा वो मत करो, अगर तुम्हारे कोचिंग इंस्टीट्यूट में या जो तुम प्रिपरेशन कर रहे हो वहां पर अगर बहुत अच्छे मार्क्स नहीं आ रहे हैं तो उसे बहुत ज्यादा वो मत करो, ठीक, पैनिक मत करो। उससे बेटर ये होता है कि जैसे आपने कोई भी टॉपिक अगर पढ़ा ना बेटा जो है, तो बेटर ये होता है कि तुम जैसे आईआईटी के पेपर ही सीधे देखो कि उनको मैं क्रैक कर पा रहा हूँ या नहीं कर पा रहा हूँ। अगर तुम उनको क्रैक कर पा रहे हो तो फिर इसका मतलब तुम सही पाथ पे हो। मतलब मार्केट में जो कोचिंग इंस्टीट्यूट में पेपर होते हैं उस पर बहुत ज्यादा वो मत दो, वो उनमें कई सारे फैक्टर्स होते हैं एक्चुअल में। जैसे यहाँ पे तुमने बिल्कुल सही किया क्योंकि बच्चों ने अच्छे पेपर बनाए होंगे, मेरे को मालूम है कि उन्होंने सही पेपर बनाए होंगे, लॉजिकल पेपर बनाए, इसलिए तुम अच्छा कर पाए। यस सर, तो उससे डीमोटिवेट मत होना, बिल्कुल भी डीमोटिवेट मत होना। आईआईटी के ही पेपर देखना, अगर तुमने देखने तो आईआईटी के ही पेपर देख लो, जो आईआईटी में एक्चुअल क्वेश्चन आए उसको देखना। ओके सर, थैंक यू। और सर मतलब जैसे जो जो मॉडर्न फिजिक्स है, जो इलेक्ट्रोस्टैटिक वगैरह है, सर उसको विजुअलाइज कैसे करें कि जैसे जो सर जो बिगनिंग वाली होती है जो मैकेनिक्स वगैरह होता है वो हो जाता है कि अगर बॉडी रोटेट कर दिया तो ऐसे ऐसे करेगी, पर जो इलेक्ट्रोस्टैटिक्स वगैरह उसमें हम कैसे विजुअलाइज कर सकते हैं चीजों को। एक्चुअली में हर चीज का तो हो नहीं पाता, मतलब हर चीज, हर चैप्टर, हर सब्जेक्ट की अलग अलग डिमांड होती है ना, कई चीजों में विजुअलाइजेशन हो पाता है, कई में नहीं भी हो पाता बेटा जी, है ना। बट मॉडर्न फिजिक्स में एक चीज बता दूं, बहुत स्कोरिंग है, ध्यान रखना बेटा, मॉडर्न फिजिक्स बहुत स्कोरिंग है। मतलब मैं जब क्लास में पढ़ाता हूँ तो पूरे मॉडर्न फिजिक्स के नोट्स, मतलब मैं नहीं समझता कि वो 30-40 पेजेस से ज्यादा लगते होंगे,
लेकिन उसमें काफी क्वेश्चंस आते हैं, बच्चे जानते होंगे मॉडर्न फिजिक्स में काफी क्वेश्चंस आते हैं और बहुत ज्यादा ट्रिकी नहीं होते कभी क्वेश्चंस, तो बहुत स्कोरिंग है, उसको बिल्कुल भी इग्नोर मत करना बेटा। गुड आफ्टरनून सर। गुड आफ्टरनून यस सर, एक्चुअली आई एम एक्चुअली प्रिपेयरिंग फ्रॉम 11th टू 12th टाइप स्टेज सर, लाइक ट्रांसफरिंग, so but actually when I started my coaching in 10th, before that also I had gone for some foundation and Olympiad preparation in 9th and 8th class also. In 9th and 10th sir, but yeah. But sir, that at that time my performance was very good. Now because of online I am not able to organize my studies properly sir. There is some problem in organizing the study according to like what like effective study organizing is a bit problematic for me. So could you please because sir, there is fully no contact, so everything is online and I'm doing it from home from last 1.5 year. तो मेरा देखो अपने उसमें बेटा ये है कि जब 3-4 years का जो preparation period होता है ना, इसमें आपका mind और आपकी preparation मतलब हमेशा straight line graph नहीं होता actually में, मतलब तुम सोचोगे बिल्कुल एक मतलब जो है कांस्टेंट मूड रहे या कांस्टेंट टाइप का प्रिपरेशन रहे या आपका मूड हमेशा एक जैसा रहे, ये एक्चुअल में साइन कर्व की तरह होता है। कभी भी तुम देखना मतलब ज्यादातर स्टूडेंट्स में मैंने देखा कई बार स्विंग्स आते हैं बेटा जी, कभी आप अप होते हो कभी डाउन होते हो जो, कभी आपको लगता है यार मेरे से कुछ नहीं हो रहा, ये भी तुम्हें फील होता होगा मेरे ख्याल से आई थिंक, क्यों, या तुम्हारी प्रिपरेशन अच्छी नहीं चल रही ये भी फील होता होगा जो है, तो इट इज नॉर्मल और ये ज्यादातर बच्चों के साथ होता है बेटा जी, ठीक। तो तुम थोड़ा सा जब तुम्हें लग रहा है कि डाउन फील हो रहा है कि तुम्हें लग रहा है कि यार मेरी प्रिपरेशन उतनी प्रॉपर नहीं चल रही, पहले मैं बहुत अच्छा परफॉर्म कर रहा था अब नहीं कर रहा हूँ, ठीक, तो थोड़ी देर के लिए वो रखो अपने, थोड़ी देर छोड़ भी सकते हो आप, 2-4 दिन के लिए बिल्कुल छोड़ दो पढ़ाई, ठीक है। तुम अगर ऑनेस्ट हो तुम देखना अपने आप में ऑटोमेटिकली तुम्हारा मूड भी फिर सही उसमें आ जाएगा, और पेशेंस रखो, ऐसा हर बच्चे के साथ होता है बेटा जी। अगर जैसे अभी मैं समझ रहा हूँ कि तुम्हारा मूड स्विंग कर रहा है कि यार मेरे वो उतने मार्क्स नहीं आ रहे जो मेरे पहले आया करते थे, है ना, या मेरी उस लेवल की प्रिपरेशन नहीं चली, ये फील ज्यादातर बच्चों को आता है बेटा जी, और वो भी जब लंबा ड्यूरेशन हो, जैसे तुमने 9th और 10th से किया है तो हमेशा वो स्ट्रेट लाइन की तरह नहीं मिलेगा, मतलब ट्रस्ट करो मेरे पे, ज्यादातर बच्चों के साथ प्रॉब्लम रहती है, है ना। दोनों साल था सर वो बोर्ड के साथ भी किया था, लेकिन ये ऑनलाइन जब से हुआ है सर तब से मेरे को बहुत प्रॉब्लम हो रहा है, कि आप कुछ उसके बारे में टिप दे सकते हो। वैसे यार मेरा बेटा मेरा अपना पर्सनल ओपिनियन है कि देखो ऐसा होता ना, बच्चे कई बार वो करते हैं कि मतलब जो है यार ऑफलाइन क्लासेस ज्यादा अच्छी थी ये थी, अगर आपको नहीं पढ़ना है देखो, ठीक है ना, अगर आपको नहीं पढ़ना है तो आप ऑफलाइन में चले जाओ ऑनलाइन में चले जाओ, वो इक्वली है जो है, ठीक। लेकिन अगर आपको स्पेशली केवल जेई की प्रिपरेशन करनी है, मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि आपको इंजीनियर बनना है ना, कई सारे मतलब जब आप एंटर कर गए आईटीज के अंदर तो नहीं हो सकती ऑनलाइन, लेकिन अगर आपको सिर्फ जेई की प्रिपरेशन करनी है बेटा जो है, और सिंसियर बच्चे के लिए मेरे हिसाब से ऑनलाइन क्लासेस ज्यादा बेटर है, मुझे जो फील हुआ, क्यों, आपकी ट्रेवलिंग टाइम बचता है, आपका डिस्ट्रैक्शन बचता है, पता लगा बगल में वहां ऑफलाइन क्लास में आप जा रहे हो तो बगल में बच्चा आपको डिस्टर्ब कर रहा है या कभी और कुछ डिस्ट्रैक्शंस हो जाते हैं, तो मेरी अपनी पर्सनल ओपिनियन है कि सिंसियर बच्चे के लिए ऑनलाइन क्लासेस ठीक है। थोड़ा सा मे भी हो सकता है कि तुम ऑनलाइन में मे भी हो सकता है तुम्हारा सिलेक्शन उतना वो ना हो पा रहा हो, मतलब मैं कह नहीं सकता कि वो क्या वो है, हो सकता है मे बी उस वजह से तुम्हें इंटरेस्टिंग नहीं लग रहा हो, बट मेरे को तो जितने बच्चों से मैंने इंटरेक्शन किया बेटा जो है वो ऑनलाइन में काफी हद तक कंफर्टेबल है जो है, तो एक बार थोड़ा सा दोबारा से रिव्यू करो बेटा जो, ठीक है ना, दोबारा से रिव्यू करो, मतलब ये एक्सक्यूज मतलब कि ऑनलाइन की वजह से नहीं हो रही है, ऑनलाइन को तो कई लोगों ने बड़ा वो किया है, उसका यूज किया है बेटा जी, ऑनलाइन क्लासेस को सिंसियर बच्चों ने यूज किया है उस टाइम को बेटा जी, तो उसको थोड़ा सा रिव्यू करो, मेरे ख्याल से निकलेगा भैया, ऐसा नहीं है। थैंक यू सर। Okay. Thank you, sir, for this amazing session and giving us your valuable time. Sir, और सर मैं मेरी और मेरे कोच की तरफ से बहुत बड़ा थैंक यू बोलना चाहूंगा कि सर आपकी बुक के कारण ही सर आज हम ऐसे आई आई टीन्स बन गए। थैंक यू सर फॉर दैट।